निकालिए गाड़ी की आवाज़। इस चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आज हम निकालने वाले हैं गाड़ी का आवाज़। चलो निकालते हैं। ये बच्चा है और ये निकालेंगे गाड़ी की आवाज़, देखते हैं कैसा निकालते हैं। तो चलिए मधुर, गाड़ी की आवाज़ निकालिए। वाह, इनकी मतलब आप साउंड सुन पा रहे होंगे अगर, तो काफ़ी अच्छा लगता है। मतलब अगर आप ये ना जाने कि ये बच्चा बोल रहा है, तो जैसे कार वगैरह की आवाज़ आती है वैसा एक्चुअली रहता है। और कोई आवाज़ निकालोगे? हाँ। निकालो। गाड़ी वाला आवाज़ निकालो, गाड़ी वाला। कौन सा? गाड़ी का।